हेलो गाइस, वी आर बैक विद अ न्यू वीडियो। ये एक्चुअली हमने पहले हुक्के की वीडियो बनाई थी, हमें वहाँ से एज अ गिफ्ट मिला है अनबॉक्सिंग वीडियो के लिए। और बाकी हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में आपको इसके बारे में और ज़्यादा बताएंगे। अभी इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और इसको टेस्ट करते हैं कि ये कैसा वर्क कर रहा है। सो गाइस, हम इसको अनपैक कर चुके हैं, अब इसको अनबॉक्स करते हैं। ये देखिए, इसका ये टैंक है, इसके अंदर इसकी प्लस माइनस की वोल्टेज, ये इसकी डिस्प्ले। और देखते हैं हमें बॉक्स कंटेंट क्या मिलता है इसका। तो फ्रेंड, इसका एक नॉर्मल चार्जर मिलता है, एक इसका एडिशनल टैंक, एक इसकी गवर्नमेंट मिलती है सिलिकॉन रबर, ये इसका यूज़र मैनुअल और गाइड। इन सबको करते हैं साइड। हम अपने मेन आइटम, ये इसका चार्जिंग सॉकेट है, इसको हम अपने हुक्के पे लगाएंगे, इसको यहाँ से स्टेम में। ये देखिए फ्रेंड्स, कुछ ऐसे ये ऑटोमेटिक वर्क करता है। इसका प्लस माइनस, तो इसमें मैक्सिमम 6 वोल्टेज है। ये देखिए ऊपर सेकंड्स आ रहा है, कितने सेकंड्स तक आप इसको इनहेल करेंगे। ये आपकी 6 वोल्टेज, ये आपकी बैटरी। ये आपका टैंक है, जहाँ पर अपना लिक्विड डालेंगे। बाकी क्वालिटी वाइज बहुत अच्छी है, इसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छा है, हैवी भी है बहुत। और यहाँ पर इसके एक लाइट है जो ब्लू कलर की जलती है जब इसको इनहेल करेंगे। देखिए, जो ब्लू कलर की लाइट जल रही है। और इसको हम टेस्ट करके देखते हैं कि कैसा है। अब गाइस, हम इसको फिल करते हैं। ज़्यादा इजी, इसको हम ऐसे ही कर देते हैं फिल। ये मेरा फ्लेवर है ब्लूबेरी चीज़ केक, नाम ब्लूबेरी है। और देखो उसका कलर कैसा है, येलो। इसको अब बंद कर देते हैं हम। इसको कर दिया है बंद। इसको लगा देते हैं इसके टैंक के अंदर फिट, और इसको लगा देते हैं यहाँ पर। इसको आपको स्क्रू करना होगा लाइक दिस। ये हो गया आपका फिट, आपका बिल्कुल रेडी हो चुका है ये। अब हम आपको हुक्के पे लगा के टेस्ट करते हैं इसको। तो फ्रेंड्स, हमने टेस्ट कर लिया है। अभी हमने पूरा हमारा हुक्का सेटअप पूरा रेडी हो गया है। चिलम को हमने पूरा सेट कर दिया है। मैक्सिमम हमने पूरा इसकी वोल्टेज पूरी सेट कर चुके हैं। अभी हम टेस्ट करते हैं, फिर हम आपको दिखाते हैं हम हुक्का कौन सा यूज़ कर रहे हैं, कौन सी ब्रांड का यूज़ कर रहे हैं, क्या कॉस्टिंग है उसकी, कितने का लिया था, कितना टाइम है। ये हमारा सिलिकॉन पाइप है, ये माया का पाइप होता है। इसको हमने फ्रीज़र में रखा हुआ था कोल्ड करने के लिए। अब इसको टेस्ट करते हैं। रिस्पॉन्स अच्छा ही है, ज़्यादा अच्छा नहीं कहूँगा मैं। 10 आउट ऑफ 7 वाली रेटिंग आएगी इसकी। जिनको वेप का ज़्यादा शौक़ है, ये उन लोगों के लिए है। जिनका मन हुक्के से नहीं भरता, वो उनके लिए उनको अच्छा नहीं लगेगा। जिनको वेप का शौक़ है, उनके लिए बहुत बेस्ट चीज़ है। अब इसमें यहाँ पे लाइट भी जलती है। एक बार हम आपको लाइट बंद करके दिखाते हैं कि उसके बाद कैसा दिख रहा है ये। अब हम आपको दिखाते हैं, लाइट बंद हो चुकी है। अब हम इसके जो आउटर रिंग है उस पर नियॉन लाइट लगी हुई है ब्लू कलर की। अब आपको दिखाते हैं, बोली।
अब फ्रेंड्स इसकी अनबॉक्सिंग हो चुकी है, टेस्ट हो चुका है। स्मोक आपको एक बार और दिखा देता हूँ। अब सारी बात आती है, आपको अगर परचेज़ करनी है तो उसका शॉप का नाम, शॉप का एड्रेस, शॉपकीपर का नंबर मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। अगर आप आउट ऑफ दिल्ली रहते हैं तो आपको कोरियर सर्विस मिल जाएगी, और अगर आप दिल्ली में रहते हैं तो आप उनकी शॉप पर जाकर परचेज़ कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करिए और प्लीज़ इसको शेयर करें। थोड़ा टाइम आप, ये बहुत लेट व्लॉग डला है, और वीडियोस आने वाली हैं, एडिटिंग हो चुकी है उनकी। 3rd वीडियो, अब हमारी 4th वीडियो आ रही है हुक्का के ऊपर। वो है जो खलील महमूद, जो ऑल ओवर दिल्ली, ऑल ओवर इंडिया आपको 10-10 हज़ार, 12-12 हज़ार, 15-15 हज़ार के मिल रहे हैं। वो आपको 7-7, 6-6, 5-5 हज़ार पे कैसे मिलेंगे, कहाँ से मिलेंगे, वो हम आपको दिखाएंगे। सो थैंक यू। प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।